दोस्तों यहाँ पे पूरी दुनिया OWS ईयरबड्स लॉन्च करने में तुली हुई है, लेकिन यहाँ पर बोट ने अपने पहले OWS नेकबैंड लॉन्च कर दिए हैं और नाम रखा है बोट रॉकर्स 261 प्रो नेकबैंड, जो कि आपको 1900 रुपए के आसपास मिलते हैं। लेकिन क्या ये रियली में वर्थ इट है, आइए चेक करते हैं। इसकी बिल्ड मुझे काफी प्रॉमिसिंग लग रही है दोस्तों, इसको लेके दिक्कत नहीं लगी और इसको आप इस तरीके से पहन सकते हैं कानों में। और इसमें ना एयर कंडक्शन टेक्नोलॉजी का यूज किया हुआ है, सिंपली कानों के ऊपर ही रहते हैं, कानों के अंदर नहीं जाते हैं। ईयर्स की सेफ्टी के लिए OWS की डिजाइनिंग की गई होती है और बहुत ही लाइट वेट नेकबैंड है। घंटों तक इसको आप यूज करेंगे, कानों में ना ही दर्द होगा ना ही हैवीपन फील होगा। और इसमें आपको टच कंट्रोल से मिलने वाले हैं, जिससे आप प्ले पॉज कर सकते हैं, ट्रैक चेंज कर सकते हैं और साथ ही में स्वाइप जेस्चर दिया हुआ है। इसे आप स्वाइप करके स्वाइप अप डाउन करेंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज भी होती है। और डुअल डिवाइस पेयरिंग का ऑप्शन भी दिया हुआ है, एक टाइम पे आप 2 डिवाइस से कनेक्ट भी कर सकते हैं। और इसके आउटपुट की बात करेंगे तो इसमें आपको 14.8 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स दिए गए हैं, जो कि यहाँ पे आपको अच्छा आउटपुट प्रोवाइड करेंगे। मेनली यहाँ पे आपको म्यूजिक भी एंजॉय करना है, एक्टिविटीज भी बाहर की पता करनी है, वोकल्स आपको सही मिल जाएंगे, इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन भी आपको डिसेंट मिलने वाले हैं। लेकिन बेस इफेक्ट्स बहुत ज्यादा परफेक्ट नहीं दिए गए हैं, क्योंकि ये कानों के ऊपर ही रहते हैं, कानों को पैक नहीं करते हैं। और कॉलिंग इसमें आपको काफी इंप्रेसिव मिलने वाली है।